एवं पानी की जो है बहुत ज़्यादा समस्या थी। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और सेवा भारती की तरफ से जो है फीड की, पशुओं के लिए फीड की और पानी की जो है वो व्यवस्था की गई। और जो सामाजिक लोग हमारे कार्यकर्ता है, समाज सेवी हैं, उन्होंने भी इसमें सहयोग किया।